الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وذرياته أجمعين والعاقبة للمتقين سبحان الله قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي بعد حمد و صلاۃ کے لیے تمام حضرات کا شکریہ ادا کروں گا, خاص طور پر میزبان سید حامد علی صاحب کا, جنہوں نے نہایت ہی محبت و خلوص کے ساتھ اس ناچیز کو اپنے گھر پہ مدعو کیا, اور مہمانان ذی وقار کا ماشاء اللہ اتنے سادات کرام موجود ہیں, حفاظ قرآن کرام موجود ہیں, اور مفتی اہل سنت ہمارے درمیان میں موجود ہیں, دیگر ہمارے معززین بزمینات کے بھی موجود ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے اور حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کا خصوصی فیض عطا فرمائے. الحمدللہ یہاں پر ہم سرکار دو عالم نور مجسم نبی مکرم شاہ بنی آدم تذکرہ کرنے کے لیے جمع ہوئے ہیں, بے شک. اور میں نے اس سلسلے میں قرآن مجید فرقان حمید کی ایک آیت طیبہ کی تلاوت کی کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, بلا شبہ تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے. یعنی ہمیں سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ کو اپنانے کا حکم دیا گیا, اور سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ذات گرامی ہر اعتبار سے معجزہ ہے, بے شک. اور آپ کے اوصاف کریمہ بے حد و بے حساب ہے, جن کو کوئی شمار نہیں کر سکتا, بے شک. تیرے تو وصف عیب تنہی سے ہے بری, تیرے تو وصف عیب تنہی سے ہے بری, حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے. تو آپ کے اخلاق کریمانہ وہ اعلیٰ اخلاق ہے کہ جن کی خوبیوں کے کوئی کاؤنٹنگ نہیں کی جا سکتی, اور یہی وجہ ہے کہ اپنے تو اپنے غیر بھی آپ سے محبت کرتے ہیں. مومن تو اس لیے محبت کرتا کہ میرے آقا و مولا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اور غیر اس لیے محبت کرتا ہے کہ اس کی نظر میں آپ جیسی کوئی ذات نظر نہیں آتی. مائیکل ہارٹ نے کتاب لکھی دنیا کے دی ہنڈریڈس کے نام سے, 100 آدمیوں کا تذکرہ کیا, لیکن ان میں جو فرسٹ نمبر جس کو دیا ہے غیر مسلم ہونے کے باوجود انہوں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا نمبر رکھا. تو یہ آپ کے اخلاق کریمانہ ہے. اور میرے بھائیو آپ کے اخلاق کتنے ہیں, جیسا کہ میں نے عرض کیا شمار نہیں کیا جا سکتا. جس رات سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی, تو حضرت یہ سیرت نگاروں نے یہ حدیث شریف روایت کی ہے کہ اچانک ایک سفید ابر آیا جس میں گھوڑوں کے ہنہنانے کی آوازیں تھیں, پرندوں کے پروں کی آوازیں تھیں, اور اس میں آواز آئی کہ محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو مشرقوں میں لے جاؤ, مغربوں میں لے جاؤ, ان کو سمندروں میں لے جاؤ تاکہ تمام مخلوقات ان کی پہچان کر لیں, اور ان کو انبیاء کرام علیہ السلام کی ولادت گاہوں پہ لے جاؤ, ان کے پیدائش کے مقامات پہ لے جاؤ, اور ان کو تمام انبیاء کے
अखलाक से मुत्तसिफ कर दो, इन्हें आदम अलैहिस्सलाम का आदम अलैहिस्सलाम की सफा अता कर दो, इन्हें हजरत शीस अलैहिस्सलाम की बुजुर्गी दे दो, इन्हें हजरत नूह अलैहिस्सलाम का दर्द व गम दे दो, इन्हें अय्यूब अलैहिस्सलाम का सब्र दे दो, इन्हें हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का जमाल अता कर दिया जाए। ये तमाम अंबिया के जो अखलाक हैं वो सब के सब आप अलैहिस्सलाम को अता किए गए। तो आप अलैहिस्सलाम के अखलाक करीमाना पर कुल्ली गुफ्तगू तो कोई भी नहीं कर सकता, लेकिन हम अपने आप को इनलाइटन करने के लिए, अपने आप को राह मुस्तकीम पर रखने के लिए सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के एक वस्फ का जिक्र करते हैं। एक वस्फ का जिक्र करते हैं, उसमें चंद बातें मैं आपके सामने पेश करता हूँ जो आका अलैहिस्सलाम की एक अजीम तारीफ भी है और हमारे लिए उसमें अजीम दर्स भी है। देखिए, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हर फील्ड में हमें तालीम दी। बेशक जिंदगी का कोई गोशा ऐसा नहीं है जिसमें आप अलैहिस्सलाम ने रहनमाई ना अता फरमाई हो, और ये सिर्फ इस्लाम की खूबी है बेशक कि इसमें तमाम तालीमात मौजूद हैं, और ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौजज़ा है कि आप अलैहिस्सलाम की विलादत से पहले से लेकर आप अलैहिस्सलाम के विसाल के बाद तक आपकी तमाम के तमाम बातें अल्लाह तबारक व तआला ने महफूज फरमा दी है। कोई ऐसा लम्हा नहीं है जिसमें सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत मौजूद ना हो। आप अलैहिस्सलाम का एक वस्फ तहम्मुल व बुर्दबारी है। ये मैं इसलिए इस बात पे गुफ्तगू कर रहा हूँ कि आज माशरे में अमूमी तौर पर तहम्मुल व बुर्दबारी ख़त्म हो गई है। एक छत के नीचे दो भाई भाई तो क्या, माँ बाप भी, बाप और औलाद भी रहने के लिए तैयार नहीं है, एक दूसरे को बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है। छोटी छोटी बातों में हम लड़ जाते हैं, झगड़ जाते हैं, मोहल्ले वालों से हमारी इतनी अच्छी नहीं बनती, हमारे अपने घर में ये मामलात रहते हैं, ऑफिस वालों से, ऑफिस में जहाँ पे जॉब कलीग्स हैं उनमें आपस में अनबन रहती है, किसी की कोई बात बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है। मैं आपको आपके सामने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन अजीम अखलाक में से एक तहम्मुल बुर्दबारी का जिक्र करता हूँ। और देखिए कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसमें कैसी मौजज़ाना तालीम दी है हमें। हदीस शरीफ में सही रिवायत है कि एक शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और आकर उसकी औसीनी या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, मुझे नसीहत कीजिए। आप अलैहिस्सलाम ने जिस कदर मुख्तसर सवाल था उसी कदर मुख्तसर अल्फाज में वसीयत फरमाई। और ये भी काबिल गौर बात है, आपने फरमाया ला तकदीब, उसने एक लफ्ज़ बोला है, आपने भी एक लफ्ज़ बोला ला तकदीब, तू गुस्सा ना कर, तू गज़ब ना कर। अब वो शख्स दाएं जानिब से आता है, आकर यही सवाल करता है, औसीनी या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हबीबुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे आप वसीयत फरमाइए, नसीहत फरमाइए। आपने फरमाया ला तकदीब, बहुत छोटा जुमला है। फिर तीसरी जानिब से ये बंदा आता और आकर उसी वक्त यही सवाल करता है, आप फरमाते हैं ला तकदीब, तो गुस्सा ना कर। फिर पीछे से ये बंदा आता और आकर यही सवाल करता है, तो आप फरमाते हैं ला तकदीब, तो गुस्सा ना कर, तो गज़ब ना कर। अब ये बहुत छोटी सी बात है कि तू गज़ब ना कर, लेकिन मेरे भाइयों यहाँ पे भी सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौजज़ा है। आप एक ही बात को आपने चार मरतबा रिपीट किया और नहायत ही छोटा सा जुमला है। हमसे कोई शख्स कोई बात पूछता है और
कोई कहता है कि आपका नाम क्या है, हम उसको बताते हैं मेरा नाम ये है, या पूछता कहाँ रहते हो, हम कहते हैं मैं फला जगह पर रहता हूँ, तो दूसरी मरतबा पूछे तो हम कहते हैं शायद उसने सुना नहीं था, फिर उसको ज़रा रिपीट करके बताते हैं, और जब तीसरी मरतबा पूछे तो हम गुस्से में आ जाते हैं, लड़ने के लिए तैयार हो, तो तुम सुन नहीं रहा, तीन दफ़ा बता चुका हूँ मैं तुम्हें, और चौथी दफ़ा में तो शायद दस्तों गरीबान हो जाए, अगर फ़ोन हो तो फ़ोन बंद कर दें हम लोग, गुस्से के मारे बेवकूफ़ बना रहा मुझे, पागल बना रहा मुझे, इतनी सी बात मैंने बोली उसको सुनता नहीं है। लेकिन ये सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्रैक्टिकल अखलाक थे कि जो बात आप बयान फरमा रहे हैं तो गजब ना कर, उस पर अमल करके भी साथ साथ दिखा रहे हैं। वरना आपके सामने कोई आदमी आए और आप एक साहिब हैसियत आदमी हो, आपके सामने आके कोई बात करे, आप उसको जवाब दे दें, फिर वो दाएं जानिब आए, फिर बाएं जानिब आए, तो आप कहें यार ये तो तुम ड्रामा हो या मुझे ड्रामा बनाया हुआ तुमने, या तो तुम बेवकूफ़ हो या मुझे बेवकूफ़ बनाया हुआ। एक सवाल को तुम किस तरह मतलब नचाना चाह के पूछ रहे, तुम्हें चैन नहीं है, सुकून नहीं है, तुम्हें सवाल करने का आदम नहीं है। लेकिन हबीब पे कुर्बान जाइए कि इसी बात को, छोटी सी बात को कितना प्रैक्टिकल अंदाज में समझाया। और ये सिर्फ आपका एक वाकया नहीं है, आपकी हयात तैयबा इन वाकयात से भरी हुई है। इतना तहमुल है, इतना बर्दाश्त है कि वो खातून जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा के कलेजे को चबाया, जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे चचा के नाक कान काट कर उनका हार बना के गले में डाला, अगर वो भी आके माफ़ी मांगती है तो हुजूर का तहम्मुल देखिए कि मैंने तुम्हें माफ़ किया, लेकिन तुम मेरे सामने मत आया करो, मुझे मेरे चचा याद आ जाते हैं। अभी अंदाज़ा कीजिए क्या सब्र तहम्मुल है, कैसे नबी की हम उम्मती हैं। सलाम उस पर कि जिसने बादशाही में फ़कीरी की, सलाम उस पर कि जिसने खून के प्यासों को कबाहें दी, ये आपके अखलाके करीमाना है। और इससे बढ़ के वाक़ियात आप देखिए, बराए रास्त आप अलैहिस्सलाम के वाक़ियात, ज़ैद इब्ने साना यहूदियों के मशहूर आलिम थे, उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई कर्ज का मामला किया, कर्ज दे दिया, आप अलैहिस्सलाम ने टाइम मुकर्रर कर लिया। अब टाइम आने से पहले ही वो आकर कर्ज का तगादा करने लगा और बद अखलाकी से पेश आया और यहाँ तक कहने लगा कि तुम अब्दुल मुत्तलिब की सारी औलादें ऐसी हो कि कभी अपने वादे को पूरा नहीं करते तुम लोग। उसने इतने सख्त जुमले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारगाह में कहे, हजरत उमर फारूक रदियल्लाहु तआला अन्हु मौजूद थे, उनको गुस्सा चढ़ गया कि रसूलुल्लाह की बेइज्जती भी करता है, तो आपने उनको डांटा। ज़ैद इब्ने साना को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना कर दिया, काय उमर तुम्हें तो ये चाहिए था कि तुम मुझसे कहते कि मैं हुस्न अदायगी से काम लूँ और उनसे कहते कि तुम हुस्न तलब से काम लो, कि तुम अच्छे तरीके से तकाजा करो और उन्हें अच्छे तरीके से अदा कर दो। हज़रत ज़ैद इब्ने साना ने जब ये देखा और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर उमर फारूक से फरमाया कि उमर इनका ना सिर्फ कर्ज अदा करो बल्कि इतनी इतनी खजूरें इनको ज़्यादा दो कि तुमने उनके साथ बद अखलाकी की है। अल्लाह अकबर। ज़ैद इब्ने साना ने जब ये मामला देखा तो आपका कलमा पढ़ के उसी वक्त मुसलमान हो गए। नारे तकबीर या रसूल अल्लाह, नारे रिसालत या रसूल अल्लाह। अर्ज करने लगा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने नबी आखिर जमा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफात में ये पढ़ा था कि जिस कदर उनके साथ ज्यादती की जाए
उनके तहम्मुल में और इजाफा होता चला जाता। तो आपकी अलामतें तो सारी मैंने देख ली थी, एक ये अलामत बाकी रह गई थी, तो इसलिए मैंने सब कुछ किया था। तो अब देखिए कैसे अखलाक करीमाना है। हम ड्राइविंग कर रहे होते हैं, एक मर्दा हारन दे दिया को रास्ता ना दे तो हमारे खून में उबाल आ जाता है, गुस्से के हमारे जो है हमारे होश उड़ जाते हैं, इसको नजर नहीं आता, सही नहीं आती, कहाँ पे खड़ा हो गया है, कहाँ पे रुक गया है, परेशान कर रहा है लोगों को। हम छोटी छोटी बात पर कंट्रोल से बाहर हो जाते हैं। छोटे बच्चों की घर में तरबियत करनी चाहिए लेकिन हम तरबियत नहीं कर पाते इसी अदम बर्दाश्त की वजह से। कहते तुझे दो दफ़ा समझाया, तीन दफ़ा समझाया, तुझे कितनी दफ़ा मैं समझाऊँ, तू मानता नहीं है बात। उस पर हमारा टेम्पर लूज हो जाता है। अपने बच्चों पर शफकत करना चाहिए, गैरों की भी बात नहीं कर रहा मैं, लेकिन हमारी एक कमज़ोरी अखलाकी ऐसी है अदम बर्दाश्त की कि हम इस गुस्से की वजह से अपने बच्चों की भी तरबियत नहीं कर पाते, इसलिए माशरे में अनारकी फैल जाती है, बुग़्ज़ो इनाद पैदा हो जाता है। ज़ाहिर सी बात है, जब किसी को आप डांट रहे हैं, किसी को बुरा भला कह रहे हैं, अगर उसमें ताकत नहीं है आपसे मुकाबला करने की तो फिर दिल में बुग़्ज़ पैदा होगा उसके। सामने से कुछ नहीं बोलेगा लेकिन दिल में बुग़्ज़ पैदा होगा। आका अलैहिस्सलाम के अखलाक करीमाना को देखिए कि किस कदर बर्दाश्त है। और फिर एक और वाक़िया अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती रहमतुल्लाह ताला अलैह ने खसाइसुल कुबरा में बयान फरमाया कि एक मरतबा एक यहूदी का कर्ज था आप अलैहिस्सलाम पर। आप अलैहिस्सलाम उसके पास से गुजरे तो उसने आप अलैहिस्सलाम को रोक लिया और अपने कर्ज का तकाजा करने लगा। अब आप ये हदीस शरीफ ज़रा से अपने जहन में गौर करके सुने, किसको रोका? अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोका। किसको रोका? उसको रोका जो खुदा का खलीफा है, उसको रोका जो खुदा का नायब मुतलक है। ये तो दीनी आपके मरातिब है लेकिन दुनियावी एतबार से भी मदीना मुनव्वरा में जो रियासत कायम हुई थी उसके आप हेड थे, उसके आप प्रेजिडेंट थे, उसके आप सब कुछ थे। दुनियावी एतबार से भी सबसे बड़ा ओहदा आपका था। समझ रहे हैं आप बात? हम अपने मुल्कों के वजीर आजम या सदर वगैरह मजा ले कि उनकी मर्जी के मुकाबले में कोई बात उनके सामने कह दी जाए लेकिन हबीब अलैहिस्सलाम अखलाक दिखा रहे हैं कि मेरी उम्मत जिस तरह मैं हुस्न जमाल में बेमिसाल हूँ, हुस्न जमाल में मेरा कोई कमाल, मेरा कोई सानी नहीं है, मेरे अखलाक में भी देखो मेरा कोई सानी नहीं है, है? हुस्न जमाल जिस तरह बेमिसाल है कि हुस्न यूसुफ पे कटी मिस्र में अंगुष्ठ जना, सर कटाते हैं तेरे नाम पर मैदान अरब, तो ऐसे ही मेरा कमाल मेरे अखलाकियात में देखो। यहूदी ने रोक लिया आपको और आप हेड ऑफ द स्टेट हैं, कहा कि जब तक कर्जा अदा नहीं करोगे नहीं छोड़ूंगा मैं आपको। अल्लाह, जोहर का टाइम गुजर गया, असर का टाइम गुजर गया, वो छोड़ने के लिए तैयार नहीं। हालांकि हबीब अलैहिस्सलाम चाहते तो अल्लाह ने आपको बहुत ताकत अता फरमाई थी। आप अलैहिस्सलाम की ताकत का कोई अंदाजा नहीं कर सकता। आपकी ताकत का ये आलम है कि इशारा करते चांद दो टुकड़े हो जाता है। आपकी ताकत का यह आलम है सूरज को पलटाते सूरज पलट के आ जाता है। जिस्मानी ताकत की बात करते हैं तो अरब के बड़े बड़े सूरमा, बड़े बड़े पहलवान, ऐसे लोग जो उस जमाने में दुनिया में मारूफ थे, रकाना पहलवान, उसका यह आलम था कि गाय की खाल पे खड़ा हो जाता था वो, गाय की जो खाल है, और कहता है मेरे पांव के नीचे से खींच के निकालो। दस दस आदमी मिलकर उस खाल को खींचते थे, खाल तो फट जाती थी मगर रकाना के पांव के नीचे से नहीं निकलते थे।
कैसा ताकतवर होगा वह आदमी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्तबा जंगल से गुजर रहे थे तो वहाँ पे रकाना नजर आया, तो आपने कहा रकाना मुसलमान हो जा, अल्लाह की वैधानियत की गवाही दे, मेरी रिसालत की गवाही दे। कहा कि आप अगर मुझे कुश्ती में पछाड़ लें अल्लाह अकबर तो फिर मैं आपका कलमा पढ़ लूंगा। अल्लाह अकबर। अब देखिए रकाना अरब का सूरमा है जिसकी शोहरत का ये आलम है, दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से बड़े बड़े पहलवान आके उससे कुश्ती करते थे और शिकस्त खा के चले जाया करते थे। वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चैलेंज कर रहा, आपने फरमाया आ जाओ। मुकाबला शुरू हुआ, अभी बरे सलातुल्लाह ने उसको उठाया, सर से बुलंद किया, नीचे ज़मीन पर लेटा दिया और उसके सीने पर सवार हो गए। कहा एक चांस और दे दो, एक चांस मुझे दे दो, मैं दोबारा। वो हैरान था मुझे क्या हुआ, इनकी ताकत के सामने मेरी ताकत कहाँ चली गई। आपने एक और चांस दे दिया, फिर आपने उठाया फटखा ज़मीन पर और फिर उसके सीने पर सवार हुए। कहा एक चांस और दे दो, थर्ड टाइम, तीसरा चांस दे दो मुझे। आपने तीसरा चांस भी दिया और तीसरी मरतबा भी उठा के उसको जमीन पर लेटा दिया। तो ये तो आपकी ताकत का आलम था है। और फिर हजारों सहाबाए किराम आपके इशारे पर सब कुछ तहस नहस करने के लिए तैयार थे, लेकिन वो यहूदी तना तना है, उसने आपको रोक लिया और कहा नहीं जाने दूंगा जब तक कि मेरा कर्जा अदा नहीं करोगे। अल्लामा सियूती ने लिखा, मेरे भाई सब्र देखिए, देखिए हबीब अलैहिस्सलाम की सिफात की खूबी ये भी है कि अगर आपकी सिफात किसी इंसान के सामने बयान की जाए, मसलन किसी बखील के सामने, कंजूस के सामने आपकी सिफत सखावत को बयान किया जाए तो उसमें सखावत पैदा हो जाती है। इसी तरह दीगर सिफात का मामला है, आपकी बहादुरी को बयान किया जाए तो सामने वाले में बहादुरी पैदा हो जाती है। तो ये भी आपके सिफात का मुजज़ा है कि जब आपके तहम्मुल को बयान किया जाए तो इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है हम सब के दिल पर इसका असर पड़ेगा। अब देखिए हबीब अलैहिस्सलाम को यहूदी ने रोका हुआ, जोर का टाइम गुजर गया नहीं छोड़ रहा, असर का टाइम गुजर गया नहीं छोड़ रहा, मगरिब गुजर गई, सहाबा इकराम आके धमकियाँ दे रहे हैं उसको कि छोड़ दो तुम, वो छोड़ने के लिए तैयार नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको मना किया हो तो मैं कुछ नहीं करना, यहूदियों को तंग मत करो। साहबा ने अर्ज किया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसने आपको रोक लिया है, आप इसको इसको यानी मुरादी का धक्का दे के निकल जाए, इसको छोड़े। आपने फरमाया कि मुझे हुक्म दिया गया है कि जो मुझसे ज्यादती करे मैं उस पर ज्यादती ना करूँ, मैं सब्र से काम लूँ। यहाँ तक के ईशा का वक्त हो गया, यहाँ तक के फजर का वक्त हो गया और उसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यहूदी ने बिठा के रखा हुआ कि जब मेरा कर्जा अदा करोगे तब जाने दूंगा मैं। और मुसलमानों का हाल ये था कि उसको कर्जे की अदायगी के लिए कुछ भी नहीं था तो नहीं अदा कर सके। जब फजर का वक्त हुआ तो उस वक्त यहूदी आपके अखलाक करीमाना देख रहा, वो देख रहा है कि ये सब कुछ कर सकते हैं मेरा, लेकिन मुझे उन्होंने कोई भी सख्त जुमला नहीं कहा, तो वो फिर कलमा पढ़ के वो भी मुसलमान हो गए। ये मेरे भाइयों आका अलैहिस्सलाम की बर्दाश्त, ये आपके अखलाक के अब असर देखिए। ये तो मैंने आपके अखलाक के हवाले से बयान किया ना कि आपका अखलाक कितना मजबूत था, कितना बुलंद था। अभी अखलाक आपने सहाबा कराम में ट्रांसफर किया, सहाबा कराम को उससे मुजयन किया, और कैसा मुजयन किया, हर एक की तफसील जाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ एक वाकया बयान करके मैं बात को खत्म करता हूँ। सैयद अली करम अल्लाह वजुल करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के परवरदा हैं, बेशक हबीब अलैहिस्सलाम ने उनकी परवरिश की है, बेशक उन्होंने जब पहली मरतबा आंखें खोली हैं तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा देख के आंखें खोली, फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको अपने साथ रखा, अपने परवरिश की उनकी, अपने दुख्तर नेक अख्तर खातून जन्नत से उनका निकाह किया। सुभान अल्लाह।
ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरबियत याफ्ता है। इनका वाकया मैं पेश करता हूँ कि मैदान जंग दुश्मन से मुकाबला हो रहा, एक बड़ा सूरमा कुफार का आपके मुकाबले में आया, तलवारबाजी होती रही, शेर खुदा ने उसे ज़मीन पर लिटा दिया और कत्ल करने के लिए उसके सीने पर चढ़ गए ताकि इसकी गर्दन काट दे। उस काफिर ने आपके मुंह पे थूक दिया, आप उसको छोड़ के खड़े हो गए, आप उसको छोड़ के खड़े हो गए। काफिर हैरान, कहा अली ये तुमने क्या किया? मैंने तो तुम्हारे मुंह पे इसलिए थूका था ताकि तुम्हें गुस्सा ज्यादा आ जाए और तुम मेरी गर्दन काटो तो एकदम से काट दो ताकि मुझे तकलीफ कम से कम हो, मुझे ज्यादा अजियत बर्दाश्त ना करना पड़े, लेकिन तुमने तो मेरे थूकने के बाद तुमने मुझे छोड़ दिया। मौला ए कायनात क्या फरमाते हैं कि काफिर पहले मैं तुझे मार रहा था, अल्लाह के लिए मार रहा था, अल्लाह के लिए तुझे कत्ल कर रहा था, लेकिन जब तूने मेरे मुंह पे थूका तो मेरे नफ्स को गुस्सा आ गया, तो अब तुझे मारने में मेरा नफ्स का हिस्सा भी शामिल हो गया था और मैं अपने नफ्स के लिए नहीं काम करता, मैं अल्लाह के लिए काम करता हूँ, इसलिए मैंने तुझे छोड़ दिया। जब आपकी इस अखलाक करीमाना को देखा, ये अखलाक मोहम्मदी का अक्स था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मौला ए कायनात से जाहिर हुआ, तो वो काफिर भी मुसलमान हो जाता। और आगे चलिए, एक वाक्य और बताता हूँ, बड़ा अच्छा वाक्य, दिलचस्प वाक्य है वो भी। ये देखें, तातारी लोग जिन्होंने इस्लाम को, इस्लाम के शहरों को बर्बाद किया, बगदाद को ताराज किया, मुसलमानों पे बड़ा जुल्म सितम किया, ये लोग भी मुसलमान कैसे हुए? ये भी एक अल्लाह के वली और अहले बैत एक शख्स की दावत में मुसलमान हुए। शेख अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह कादरी सिलसिले के बुजुर्ग थे, वो तबलीग करने के लिए चंगेजियों के इलाके में गए, तो उस वक्त चंगेज खान का पोता हलाकू खान था या उसका बेटा तबूदार खान था हुक्मरानी में, तो आपने उससे मिलने की कोशिश की लेकिन मुलाकात नहीं हो सकी कि उसको दीन की दावत दें। अच्छा, वो लोग क्रिश्चियनिटी की तरफ ज़्यादा माइल हो रहे थे, चंगेजी लोग, तो शेख अबू यूसुफ रहमतुल्लाह तआला उसके रास्ते में बैठ गए, महल के रास्ते में बैठ गए, कभी गुजरेगा तो यहाँ से फिर बात करूँगा मैं, डायरेक्ट मुलाकात तो नहीं करने दे रहे। अब मुबल्लिग को कैसा होना चाहिए ये भी देख लीजिए, मुसलमान को कैसा होना चाहिए ये भी देख लीजिए। वो अखलाक जिससे दिल की दुनिया बदल जाए, वो अखलाक कैसे होने चाहिए? आप तबलीग के लिए बैठे हैं, चलो वो फिर तगोदार खान वहाँ से गुजरा और वो शिकार के लिए जा रहा था, घोड़े पे सवार था, उसके पीछे पीछे उसका कुत्ता आ रहा था, तो आपने फरमाया कि सुनो मेरी बात सुनो। उसने कहा मौलाना तुम्हारी बात बाद में सुनूंगा, मैं पहले तुम मेरे सवाल का जवाब दो। मुसलमानों की तोहीन करते थे, आपने फरमाया बोलो क्या सवाल है तुम्हारा? कहता है ये तो बताओ तुम्हारे दाढ़ी के बाल अच्छे हैं मेरे कुत्ते के दुम के बाल अच्छे हैं? अब देखें कितना तंस किया उसने, कितना बुरा सवाल किया। हमें से होता वो सीख पा हो जाता, या तो उसको मार देता, खुद मर जाता, लड़ जाता, भिड़ जाता, गुस्से के मारे चला जाता अगर कुछ नहीं कर पाता तो। लेकिन ये अखलाक मोहम्मदी की तजल्लियात हैं सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। आका ने अपनी उम्मत को जो अखलाक की तालीम दी, इन लोगों ने ये तालीम ली थी, और इन्होंने जब ये अखलाक अपनाए तो अल्लाह के वली बन गए। तो आपने उसका सवाल सुनकर किसी गुस्से का इजहार नहीं किया, बड़ी मतानत के साथ उसको जवाब दिया कि जनाब अगर मैं अपने रब की इताअत कर कर
उसकी फरमाबरदारी कर कर उसको राजी ना कर सकूं तो तुम्हारे कुत्ते के दुम के बाल मेरी दाढ़ी से अच्छे हैं। ये देखें कितनी गहरी बात उन्होंने कही। तकोदार खान ने जब ये जवाब सुना तो उसको भी बड़ा उसको उसने इम्प्रेस किया कि मैंने तो इतनी गलत बात बोली थी, लेकिन जवाब कितना अच्छा दिया कि अपने रब की इताअत करके अगर उसको राजी ना कर सकूं तो फिर कुत्ते के दुम के बाल अच्छे हैं मेरी दाढ़ी से। तो उसने फिर आपकी बात सुनी, आपने उसको तबलीग की तो उसने इस्लाम कबूल कर लिया और उसका नाम अहमद आपने रखा, अहमद। अब उसने कहा कि हजूर मैंने इस्लाम तो कबूल कर लिया है, लेकिन बात यह कि सारे तातारी हैं, अगर मैंने इनके सामने अपने इस्लाम का ऐलान कर दिया तो मेरे सारे के सारे दुश्मन हो जाएंगे। तो मैं कोशिश करता हूँ कि लोगों को पहले आस्ते आस्ते सरदारों को राज़ी कर लूँ, फिर मैं बाद में ऐलान करूँगा। तो बहरहाल आप चले गए और अपने बेटे को वसीयत कर दी, बेटा उनके बेटे का नाम शायद जमालुद्दीन था, कि मेरी तकोदार खान से बात होगी, वो मुसलमान हो गया, अगर वो अपने इस्लाम का ऐलान ना करे तो तुम जाके उसको रिमाइंड कराना। 15-20 साल बाद उनका बेटा आया, उसने आके मुलाकात की कोशिश की तो उससे मुलाकात नहीं हो सकी। बादशाह वक्त था, चंगेजियों का सरदार था, तो आपने फिर ये हीरा ढूंढा कि उसके महल के बाहर खड़े होकर अजान की आवाज़ देना शुरू कर, अजानें देना शुरू कर दी। जब अजान की आवाज़ आई इसको बड़ा गुस्सा चढ़ा, कौन ये शोर कर रहा है, इसको पकड़ के लेके आओ, इसको कतल करो, इसको लेके आओ मेरे सामने, क्योंकि आप कतल करना तो कोई मसला नहीं सर, और कोई मुसलमान को मारना। बरा आपको गिरफ्तार करके जब उनके सामने लाया गया, पूछा कौन है तू, तो आपने उसको याद दिलाया कि मैं शेख अबू यूसुफ का बेटा हूँ जिसके हाथ में तुमने इस्लाम कबूल किया था, तुम्हें तुम्हारा वादा याद दिलाना है। उसने कहा अच्छा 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 अच्छा, फिर उसने बिठाया, आपका एहतराम किया और फिर कहने लगा बात यह कि मैंने सारे तातारी सरदारों को राज़ी कर लिया, लेकिन एक सरदार वो राज़ी नहीं हो रहा, वो हमारा तातारी पहलवान है, वो ताकत की ज़बान समझता और कोई ज़बान नहीं समझता, तो वो नहीं मान रहा। आपने फरमाया मेरी बात कराओ उससे, तो उससे मुलाकात कराई गई, आपने उसको दीन की तबलीग की, तो कहने लगा कि भाई मेरे सारी ज़िंदगी जंगे करते गुजारी है और ताकत ही को मैं मानता हूँ, अगर आप मुझे कुश्ती में पछाड़ दें तो फिर मैं आपका दीन कबूल कर लूँगा। अब ये दुबले पतले कमज़ोर से इंसान थे, आपने उनका चैलेंज कबूल कर लिया और ऐलान कर दिया गया। तगोदार जिसका नाम शेख अहमद हुआ, उसने माना कि हजरत ये तातारी पहलवान, इसका आदमी 10-10 आदमी मिलके मुकाबला नहीं कर सकते, कोई जंग में किसी शिकस्त नहीं उसको आज तक, आप मना कर दें। नहीं मैं मुकाबला करूँगा। अब देखिए खुदा वाले कैसे रखते हैं, पूरा शहर जमा हो गया और वो तातारी पहलवान भी सामने आ गया, आप भी रिंग में दाखिल हो गए। अब दुबले पतले आप नहीं कमज़ोर हैं, लेकिन तातारी उछलता कूदता हुआ जब आपके करीब आया, सुभान अल्लाह, आपने एक हाथ उठा के उसके मुंह पे मारा, वो थप्पड़ लगा, वहीं उसका इंतकाल हो गया। तो फिर पूरी तातारी कौम मुसलमान। तो ये सारी की सारी बात मैंने किस्सा तो इसलिए पूरा कर दिया ताकि मालूमात हो जाए, लेकिन सारे का सारा देखिए ये सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अखलास बर्दाश्त करना, उसी का नतीजा था कि पूरी तातारी कौम जिसको ताकत के बल पर कोई नहीं झुका सका, नबी अलैहिस्सलाम के अखलाक की तजलियात के ज़रिए, आप अलैहिस्सलाम के तहम्मुल के ज़रिए उस पूरी की पूरी कौम को इस्लाम में दाखिल कर दिया गया। तो आज अगर इसी सीरत को हम अपनाएं, हबीब अलैहिस्सलाम की सच्ची मोहब्बत का सबूत देते हुए, तो ये कौम जो आप जिस माशरे में आप रह रहे हैं ये तो हिदायत की मुतलाशी है, इनको तो हिदायत की ज़रूरत है, तो
इनकी तरफ थोड़ी तवज्जा करेंगे तो इंशाल्लाह तबरक तआला ये भी फिर इस्लाम से मुतासिर हो जाएगी। मैं अल्लाह ताला से मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबरक तआला अपने हबीब अलैहिस्सलाम के तौफीक हमें वो अखलाक करीमान अता फरमाए जो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक हैं उन पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, उनकी मोहब्बत अता फरमाए। आमीन बिजाह नबी अल अमीन।